I am more of a homebody, I would say. क्या आप भी श्रद्धा कपूर के जैसे एक होम बॉडी हैं या फिर पार्टी एनिमल? चलिए जानते हैं आपकी पर्सनैलिटी को इंग्लिश में क्या कहते हैं। नंबर 1 है होम बॉडी। होम बॉडी वो होते हैं जिन्हें घर पर रहना बहुत पसंद होता है। नंबर 2 सोशल बटरफ्लाई। ये लोग मिलनसार होते हैं, लोगों के बीच रहना इन्हें बहुत पसंद होता है और बाहर घूमना फिरना बहुत पसंद करते हैं। नंबर 3 काउच पोटैटो। ये दिन भर घर पर तो रहते हैं लेकिन सारा दिन फोन और टीवी देखते रहते हैं। नंबर 4 पार्टी एनिमल। पार्टी एनिमल वो लोग होते हैं जिन्हें अपने दोस्तों के साथ पार्टी करना, मौज मस्ती करना बहुत पसंद होता है। आपकी पर्सनैलिटी इनमें से क्या है कमेंट में बताएं और ऐसे ही वीडियोस के लिए फॉलो करें।